সিক্রেট পাথ, মানে তা কোয়া যায় পারে গুপ্ত মার্গ বা পবিত্র মার্গ, পবিত্র নত গুপ্ত, সিক্রেট পাথ। এই সিক্রেট পাথর বিভিন্ন জায়গায় তার ব্যাখ্যা করা হয়েছি, যাহাটা মহাত্মা লেটার এবং অন্য পুস্তক মধ্যে রয়েছে। ১৩৯ ছন্দরে কোয়াযাইছি, ইফ দাও উড স্লিপ সুইট পিস অ্যান্ড রেস্ট ডিসাইপল, সো উইথ দি সিডস অফ মেরিট দি ফিল্ডস অফ ফিউচার হারভেস্ট। গত থর আকু আমি পড়িলে ১৩৯ ভার্স ২১৬ নম্বর পেজ রে, ভয়েস অফ সাইলেন্স রে, এতে আর্য সংঘ যে ব্লাবাসিং কো যে শিক্ষা দৌথিলে মহাত্মাঙ্কর মুখ্য শিষ্য যেমনি বুদ্ধঙ্কর আনন্দ থিলে, আর্য সংঘ ওয়ান অফ আওয়ার ইনর মাস্টরঙ্কর ইনর ফাউন্ডরঙ্কর মুখ্য শিষ্য থিলে। সেতরে কোহা হইছি কিপরি ভাবরে যেতে যেতে উপর কো আমার চেতনা বিকাশ বিকাশ হয়ে যায় বা প্রশমিত হয়ে যায়, সেতে সেতে আমার কার্য কিপরি বহুত গুরুত্বপূর্ণ রই থাকে, এবং আমার যে নিম্ন স্তরে বিভিন্ন শরীর মাধ্যমে যে ফটিউস মিনস ক্লান্ত লাগে, ধর আমি চালিকি যাওছু কিংবা কোণী থট প্রসেসে আমি কোণী কাজ করুছু, সে টাইমে আমি নিশ্চয় স্থূল শরীর কামনা শরীর নিম্ন মানস শরীর টিকি আমি হালিয়া লাগে, ফটিউস তা কুহতি, কিন্তু যে উপর স্তরের গলে পর্সনালিটি ঠার ঊর্ধ্বক গলে সে ক্লান্ত লাগে না। যেমতি গোটে উদাহরণ দিয়ে সূর্য নারায়ণ সোলার লোগস, সি মধ্য কেবে হলে কোণ সময় রেস্ট নিয়ন্তে না, ইফ হি ডিড ওয়ার্ডিং হল ২১৭ প্রথম শ্রেণী, ইফ হি ডিড শো মানে সে যদি রেস্ট নেবে ইভিন ফর এ সেকেন্ড উই শুড অল সিজ টু বি, মানে আমার উপস্থিত রয়েবেন গোটে মুহূর্তে কে আখি পিছলে সারা সৌরমণ্ডল তাঙ্ক সৌরমণ্ডল ভিতরে যে জীবন মানে সব রয়েছে সে সব উভান হয়ে যাবে, ইয়ে হচ্ছে তাঁকর কার্য। যেমনি ছোট এক্সাম্পল দেলে গোটে গছটি ছোট গছটি অছি, গছ ভিতরে বিভিন্ন প্রকার সব তার জীবন সব রয়েছে আটম সব রয়েছে, গছটাকে এই মুহূর্তে আমি কাটিদেলে কাটিদেলা মানে সেতরে যে আটম সব রয়েছে সে সাগে সাগে উভান হয়ে যাব, তার আগে কিছু রহব না, একথা আমি বুঝাইলে। এবং আগে কুহাইল যে আমি মহাত্মা মানে যেতবে মহাত্মা অবস্থাকে পৌঁছবে সেতবে পৃথিবী হো বা সূর্য নারায়ণকর বিভিন্ন কার্য সারা বিশ্ব ব্রহ্মাণ্ডে যা চালিছে, বিশ্ব তাঙ্ক সৌরমণ্ডলে যা চালিছে সব কার্য করা সে সর্বদা প্রস্তুত হয়ে রয়ে থাকে, যেটি যা দরকার পড়া কেউ কেউ গ্রহরে শৃঙ্খল মানে চেঞ্জর আবির্ভাব হব, কেউটি প্রথম রাউন্ডর আবির্ভাব হব, কেউটি সেকেন্ড রাউন্ডর আবির্ভাব হব, এই মহাত্মা মানে সে কার্য করা সবুলে প্রস্তুত থাকে এবং সেই কার্য তাঁকু দিয়া যায়, সেটি কোণী প্রকার স্বার্থ সেলফিসনেসর উল্লেখ নথায়, মানে মু এই কাম করবি মু এই কাম কলে লোক মতো প্রশংসা করবে, এসব যে আমাদের রয়েছে সেটি সে অবস্থার সে নথায়, কেন জনে শিষ্য হওয়া পূর্ব তা ভিতরে
स्वार्थटा से बहुत चली जाए तापर धीरे धीरे स्वार्थ जीवा सहित धीरे धीरे तार प्रथम दीक्षा द्वितीय दीक्षा ठू आरंभ कर पंचम भितर एक माने एक बिंदु परी ता भितर स्वार्थ न थाए तेणु जो निस्वार्थ भाव से कार्य कर चले जो गुटा निष्काम कर्म कर चले कौट स्वार्थ आसला जे सी कहा ये महात्मा भारी स्वार्थपर कम कर से महात्मा जोटा आम साधारण लोक कहतु भावुछ धर्म काय जो माने थे से माने पृथ्वी लोक छाड़ी अन्य ग्रह को पलैले तेनाली स्वार्थपर यह कि विषय वर्णना कर विभिन्न विभिन्न वर्ष रहा जहाँ आसुच्छे तेणु एथेर से बुझाऊँ कार्य आम करूँ जो कार्य द्वारा से कह सो सो मान बुणीमा द सीड्स ऑफ मेरिट द फील्ड्स ऑफ फ्यूचर हार्वेस्ट तेणु आमर कार्य आमर चिंता आमर कथा जेते जेते आमर आध्यात्मिक मार्ग रे अन्य पाई सेवा माध्यम प्रकाशित हम सेते सेते आमर कार्य आम कर चलू भगवान कार्य आज आरंभ कर 140 अर्थर टे आरंभ करते आज कर स्टेप आउट ऑफ सनलाइट इनटू शेड टू मेक मोर रूम फॉर अदर्स द टीयर्स एटा पूरा वाक्यटा पूरा जो पाराटा पढ़ी दौर आप पाखे जहाँ पाखे बही थी से पढ़ी पारती पेज 218 स्टेप आउट ऑफ सनलाइट इनटू शेड टू मेक मोर रूम फॉर अदर्स द टीयर्स दैट वाटर द पार्ज्ड सॉयल ऑफ पेन पार्ज्ड सॉयल ऑफ पेन एंड सॉरो ब्रिंग फोर द ब्लॉसम्स एंड द फ्रूट्स ऑफ कार्मिक रेट्रीब्यूशन आउट ऑफ द फर्नेस ऑफ मैन्स लाइफ एंड इट्स ब्लैक स्मोक विंग्ड फ्लेम्स arises flames purified that soaring onward beneath the karmic eye wave in the end the fabric glorified of three vestures of the path ye jo paragraph te amara 140 नंबर छंद वर्स वर्णना कराई ओडिया आम टे बुझा चेष्टा करिया ओरिजिनल वर्स कौन कहते स्टेप आउट ऑफ सनलाइट इनटू शेड माने सूर्य किरण पड़ू गोटे जगार जो मैंने अंधार रही सूर्य किरण पड़ूनी से मैंने कौन हे कहूँ जे आप सूर्य किरण पायापाई आपण तो सूर्य किरण पाँच सूर्य किरण ठिया है अन्य मैंने पायापाई आप सुजोग दिंत से अंधार रही मेक मोर रूम फॉर अदर्स मैंने ये बुझा पड़ो जो सूर्य किरण ज्ञान आलोक ये आलोक समस्त पाखे पहुँच पड़े अज्ञानता आमर सबु मूल ही दुखर कारण आमर जत अज्ञानता कम्प्लीट होमें से मोक्ष प्राप्ति हवा सालवेशन निर्माण शेष फैक्टर्स कहती अज्ञानता मुक्ति मिल तेणु ये कहते स्टेप आउट ऑफ सनलाइट इनटू शेड तुम्हें जो ज्ञान आलोक आलोकित होमें रास्ता देखाओ जो मैंने अंधार रही सेड रही सेड मैंने छाई रही जमी सनलाइट को आसे ता मान नुह तुम्हें आलोक अच्छा तुम्हें अंधार को पलैच नुह अरे पोएटिक भाव में
मैंने बुझे आम को आम ईश्वर टेरिक मीनिंग मैंने तार गुढ़ तत्व देके आमको जीवा पड़ो स्टेप आउट ऑफ सनलाइट इनटू शेड टू मेक मोर रूम फॉर अदर्स मैंने तुम्हें शेड मैंने तुम्हें तो आलोकित अच्छे तो शेड गले कौन हम आलोकित रु तुम्हें अंधार पहुँच तुम्हें आलोकित मैंने सब बड़े आलोकित हो तुम्हें अन्न को सुजोग दब सी भी आलोकित हम तापर द्वितीय वाक्य द टीयर्स टीयर्स मैंने आम जान आखिर लुह दैट वाटर द पार्ज सॉइल ऑफ पेन एंड सोरो bring forth the blossoms and the fruits of karmic retribution mane parch amar jo chhata upare bagicha achi ghare jo bagicha achi sei ta parch ko anthe parch re jo pani diya hawa tako jo soil se jo bagicha ra mati re pani kon tama loha कष्ट दुखर लुहरे जो पानी भर्ती हम तार फल मध्य फल सुंदर फूल फुट ब्लावास्की गोटे थर कही अंर बाड़ी गोटे फूल गचटे लगेदे कटे सुंदर महक केवल से लोक नुह सबुआड़े विच्छारित हो टीयर्स दैट वाटर तुम जो कष्ट जंत्रणा द्वारा जो पानी दब से जो गछ सॉइल ऑफ पेन एंड सोरो ब्रिंग फॉर द ब्लॉसम्स एंड फ्रूट्स ऑफ कार्मिक रिट्रीब्यूशन मान फल जो कर्म फल तुम्हें सीना कर्म कष्ट भोग कि कर्म कष्ट भोग अनुसार जो सुंदर फूल गछ उठ तार महक समस्त पाखे पहुँची पार आउट ऑफ द फर्नेस ऑफ मैन्स लाइफ and its black smoke winged flames arise flames purified that soaring onward beneath the karmic eye weave in the end the fabric glorified of the three vestures in the path tanu kaha jae jo secret path gita re madhya varnana karai chi एमती ओपनली कहनी जमी आम को ब्रह्म विद्या पुस्तक उपनिषद कहुई दुख कष्टमय होची आमर रास्ता आमर मार्ग ये मार्ग रे चलिया खोले निश्चय कष्ट दुख आसीब किंतु आमको अग्रसर हवा पड़ो भगवान सहित संपर्क भगवत संधान आम अग्रसर हो भगवत चेतनार सहित एक हम जो अग्रसर निश्चय कष्ट ही कष्ट आसो जो कहती कष्ट कले कुष्ठ मिले जगन्नाथ दर्शन करिया गले आपण निश्चय रास्तार विभिन्न प्रकार बाधा विघ्न आसो कहुए बनारस जी जीव प्रथम थर तार कष्ट से निश्चय पाइब धर्मस्थान को संबला हो बनारस हो विभिन्न जगह गले कष्ट ही कष्ट कृष्ण को दर्शन करवा सहज नुह तेणु ये जो सिंबलिक बुझौते द टीयर्स मैंने लाखिर लुह कष्ट जो गच्छ लगे जो फूल फूल फल जो आसो अन्न को सीटा साय कर मान अन्न को प्रेरणा दब आध्यात्मिक मार्ग जावाप बुझेले आउट ऑफ द फर्नेसेस ऑफ मैन्स लाइफ फर्नेस कौन जेम देखु गोटे गोटे बड़ बड़ फैक्ट्री रे सब बड़ बड़ फर्नेस थी माने काहली भाया थी निया सब बड़े जलु लाल पड़ी निया धुआं सब जलु सी कह आउट ऑफ फर्नेस ऑफ मैन्स लाइफ मनीषर जीवन रो कष्ट जंत्रणा ताको फर्नेस कह एंड ब्लैक स्मोक जो धुआं कला धुआं बाहर से भितर आप देखु जेटे बड़ इंडस्ट्री हो होते फर्नेस लग ब्लैक धुआं बाहर थोड़ा कितु तार भितर बाहर विभिन्न प्रोडक्ट स्टील इंडस्ट्री हो एल्युमिनियम इंडस्ट्री हो
विभिन्न प्रकार कोल इंडस्ट्री हो छित्रो जो फ्लेम बाहर थी फ्लेम्स प्यूरीफाए कर क्या जो मनीषर जो दुख कष्ट जंत्रणा भितर सी तार रही तार कार्य कर कार्य प्यूरीफाएड हो दैट सोरिंग अनवर्ड मैंने से आवरी सोरिंग तो आम कह ऊपर जाम चेतनार विकास ही चल चेतनाटा आहरी विकसित हो चल मैंने आम निम्न स्तर में जो चेतना रही सी आ उच्चतर स्तर को विकसित होता सोरिंग अनवर्ड बेनिथ द कार्मिक लॉर्ड कर्म भगवान जो कर्मदेवता मान रही दृष्टि कहीं खसी पारे कहते जमराज जो रही चारिड़े ये आखिरे कहीं खसिक जापर तर पारद्ध सरीगला पी भगवान कहले कर्मदेवता कहले यार पारद्ध सरीगला बहुत शक्ति अच्छी आउ कि संचित रु दि जा क्रियमाण कार्य पारद्धर मुक्ति पुनर्संचित आसिकी तेणु से तुमर जो विकास ही चलो सब्जेक्ट कंडीशन कौन बेनिथ द कार्मिक आई तुमर विकास भितर कर्मर जो नियम अकाट्य नियम ता चली वेव इन द एंड द फैब्रिक जमती लुगाटा बुणी सारापर गोटे सुंदर कपड़ा हो जाए सेमती आम कर्म सरी जा पुनर्जन्म सरी जा शिखार आ कि ना अशेख आम हो जन्म मृत्यु ऊर्ध को चली जाइ महात्मा हो सारी आम हेल्ला कौन है द ग्लोरीफाइड थ्री वेस्चर्स ये रास्ता बा मार्गर तीन टा पोशाक वेस्चर ये तो गोटे सिंबलिक बुझा जाम पाखे आसी पहुँची जा मैंने आम से अवस्था मैंने जो सुंदर पोशाक आसिकी आम पाखे रही तीन टा सोरा 141 नंबर वर्ष वर्णना कराई निर्माण काय संभव काय धर्म काय रोब सब्लाइम मैंने ये आमर वेस्चर वेस्चर मान आमर शरीर आसिक आम पाखे ये हला 140 नंबर श्लोक वर्ष छंदर ओडिया आम टे बुझे लिडबिटर साहब जो वेस्टर्न ऑडियंस क्रिश्चियन धर्मवलम्बी मानी बुझे भाषा सेठी से वर्णना कर ओपनिंग पर्सन ऑफ दिस पैसेज सीम टू इम्प्लाय देर इज नॉट एनफ सनलाइट फॉर ऑल बट दैट इज श्योरली नॉट सो सॉरी मैंने प्रथम सेंटेंस रु जमी बुझेगा जे सूर्य किरण बेसी नाई तेणु अल्प लोक एंजय कर लोक को छड़ा जाऊ सूर्य किरण पायापी कहले प्रकृत ता नुह ऑल कैन बी हैप्पी जिते जिते सूर्य किरण पड़ो समस्त प्राणमय कोश जा प्राणशक्ति आसव इटी प्राणशक्ति नुह एटी हूँ ज्ञान आलोक से जो आध्यात्मिक मार्ग में चेतनार विकास पथरे अग्रसर हे ऑल कैन बी हैप्पी आप अनुमान करतु सारा सूर्यनारायण ये जो पृथ्वीर योजना चली समस्ते जो सप्तम राउंड में पहुँची जी समस्ते से ग्लोरीफाइड स्टेज रे पहुँची जाते समस्ते आनंद खुशी भगवत चेतनार अधिकार होते तेना ऑल कैन बी हैप्पी तेणु ये से बुझे जिते से अवस्था पहुँच ऑल कैन बी हैप्पी वी मेक आवर ओन शैडो एज द अर्थ डोज एज अर्थ डज आम मैने बुझेले
जो अंधार आम देखु जमी पृथ्वी रे दिन अच्छी तापर संध्या आसला परे रात्रि आगमन हो रात्रि आगमन से कहते कौन मैंने से पृथ्वीर गोटे छाई पड़ू से छाई जेमती आम आम पक्ष गोटे छाई थी से छाईटा टेम्पोरारी कि आमको जना पड़ थे गोटे छाई अंधार सेटा कमी या मेक आवर ओन शैडो आम आम नाम जो अंधार छाई आम सृष्टि करुचु सरोज एंड ट्रबल्स आर ऑफ आवर ओन मेकिंग जो दुख एंड कष्ट जंत्रणा ताकू आम ही करुचु दे आर आवर ओन कर्म दे आर आवर ओन कर्म तेणु जिते आम कष्ट पाऊ दुख पाऊँ जंत्रणा पाऊ सब जाक ये जन्म ना पूर्व जन्म कौन करूँ ता आम फल भोगुचु कौन सी जिनस पृथ्वी ने ना जहाँ मनीष जो फेस करुच्ची पूर्व जन्म किसी ना कि नक तेणु एक नुह तेणु ताकू ये कर्मफल जोकोसी उपाय मिलू से सी सर्वदा खुशी आनंद रहार अच्छे कहीं कर्म तार कटि कटिक जाऊँ बुझेलें कार्मिक अफ रिट्रीब्यूशन तेणु से कहते दे आर आवर ओन कर्म एज इज एवरीथिंग दैट कम्स टू अस् प्रत्येक प्रत्येक मुहूर्त जिते प्रकार आम कष्ट दुख जंत्रणा आम पाक आसूँ सब आम निजे ही तार बुणीच तैयारी कर फल आमको भोग पड़ो ह्वाट आर्य संग मान जे ज्वल कुल जो ए महात्मा हो गले आर्य संग मीन्स इज दैट वन सुड अलवेज बी रेडी टू हेल्प अदर्स वन सुड अलवेज रेडी टू हेल्प अदर्स इवेन आट दि कस्ट अफ ट्रबुल और लस टू वन सेल्फ जिते असुविधा होते कष्ट होश्चय तार जीवन रोटे लक्ष्य हवा कथा से अन्य को साज्य कर जेकोसी उपाय होना कहीं से अन्य को साज्य कर ये तार जीवन रोटे व्रत व लक्ष्य हवा कथा तापर आसवा मोर नेक्स्ट पाराग्राफ रे देर आर फ्यू काइंड्स ऑफ एक्शन दैट ब्रिंग ग्रेट कार्मिक सफरिंग क्रुएलिटी डज ऑफ कोर्स एंड देर आर सम अदर्स मैंने जो कार्य आम करवा द्वारा निश्चय कर्मफल आम भोगबू एवं से कर्मफल जो जंत्रणा कष्ट दुख ताको आम फेस करूँ से कहले क्रुएलिटी आट दि फिट मास्टर क्रुएलिटी के प्रकार इंटरनेशनल क्रुएलिटी अन इंटरनेशनल क्रुएलिटी किपर शिक्षक मैंने कष्ट दौरान के जाशु मनीष तार जीवजंतु को हत्या करुच्ची ये सब जिनस वर्णना कराई तेणु क्रुएलिटी सुपरस्टिशन यू विभिन्न प्रकार कार्य आम जो करुचु तार फल आमको भोग पड़ो बट मोस्ट ऑफ पीपल्स एक्चुअल सफरिंग कम्स फ्रॉम द वे इन व्हिच दे टेक द इनकनवीनियंसेस ऑफ लाइफ दैट ब्रिंग दैट कर्म ब्रिंग्स टू देम आउ गोटे ये गुरुत्वपूर्ण कथा आमको बुझाऊ जे अधिकांश कष्ट जो आम पाउच सफरिंग कम्स फ्रॉम द वे इन व्हिच दे टेक द इनकनवीनियंसेस ऑफ लाइफ दैट कर्म ब्रिंग्स टू देम जो कर्म आमको आनी जो कष्ट दौची से कष्ट आमे जो भोगुचु से कष्ट से कष्ट भोगार मूल रखी आमे जो इनकनवीनियंस पाऊ ताको किपर भाव ग्रहण करुचु एक्चुअली सफरिंग्स कम्स फ्रॉम द वे इन व्हिच दे टेक द इनकनवीनियंस ऑफ लाइफ दैट कर्म ब्रिंग्स टू देम ये जन्म रे आमर घर संसार भितर
स्वामी हो स्त्री हो पिला माने हो विभिन्न प्रकार इनकनवीनियंस आमको आनी पहुँचे कहीं ना ये कर्मटा आमर ए जन्मरे सरियापाई आम किपर भाव ग्रहण करुच्छु से बुझेले इन हुई दे टेक् दि इनकनवीनियंस ऑफ लाइफ दैट कर्म ब्रिंग्स टू देम इन हुई मैनर आट दि फिट मास्टर बुझे चीयरफुल कर्म तुमको परीक्षा कर लॉर्ड्स ऑफ कर्म तुमको बारंबार परीक्षा करेंगे केते दूर तुम्हें प्रफुल्ल बदन में रोच सी है चीयरफुलनेस ये जो कर्म आणुची से कर्म बदल तुम केते दूर तक ग्रहण कर दि सफरिंग इज देन वेरी डिस्टिंक्टली रेडी मनी कर्म कौन रेडी मनी कर्म ये से बुझे दि सफरिंग इज दस जो आम कष्ट मान इनकनवीनियंसटा को जो आधे आम तिरस्कार करके कहलु ओह कि कष्ट आमको दौच कर्मदेवता मुझे करते कष्ट कहीं दौच विरक्ति वितृष्णा डिप्रेशन ये हैला कौन हैला तुमर रेडी मनी कर्म माने सांगे सांगे पैसा देले जेम फल पाई जाओ सेमती तुम्हें कौ जन्म कौन कर तार फल एवं भोगुच कि कौन आनंद मन नग्रहण कर तुम्हें कष्ट जंत्रणा कले हाँ रेडी मनी कर्म मैंने पैसा देले सांगे सांगे फलटा पाई जाऊला लिट बिटर बुझे वेस्टर्न भाषा रेडी मनी कर्म माने पैसा देला सांगे सांगे कर्मटा पाइल भोग सच फॉर एग्जांपल इज दि सेल्फिश मॉर्निंग फॉर दोज हु आर पास्ट ऑनटू ए हैप्पियर स्टेट ऑफ एग्जिस्टेंस व्हिच कॉजेस सफरिंग टू एवरीबॉडी कंसर्न ऑफन इंक्लूडिंग द डेड हु फील द डिप्रेशन सोरो वेरी ग्रेटली ये लिडबिटर साम आमको बुझौं किपर भाव मनीष जोबले जड़े शरीर त्याग करके उच्चतर स्तर को जाऊँगी कामना जगत को जाऊँगी स्थूल शरीर त्याग करते आम मैंने आमर जो गोटे दुखरे मीरमाण हो जा सेल्फिश माउनिंग मैंने विभिन्न प्रकार स्वार्थपूर्ण भाव आम क्रंदन करुच से कह तुम्हें निजे कष्ट पाच तुम्हें तुम कार्य द्वारा तुम्हें कर्म करुच कष्ट भोगुच जो लोकटी चली जाऊँ सी कष्ट पाच तार फल तुमको भोगक पड़ो हु फील डिप्रेशन सरो वेरी ग्रेटली व्हाट कर्म सॉरी व्हाट कर्म ब्रिंग्स टू ए मैन इज नेवर मोर देन ही कैन बियर एंड बियर इजिली बट दैट इज नॉट द केस विथ व्हाट ही आड्स टू इट अ फुलिश थॉट फीलिंग एंड एक्शन ए शेष सेंटेंस टी आमर जिते प्रकार कर्म कर्मर फल पारद्ध कर्म संचित कर्म क्रियमाण कर्म सबुपर गोटे छोट बहुत बड़ किंतु गुरुत्वपूर्ण टिप्पणी आउ थे पढ़ुचे व्हाट कर्म ब्रिंग्स टू ए मैन इज नेवर मोर देन ही कैन बियर एंड बियर इजिली तमाने कौन आमे जन्म जन्म करी मनीष जन्म कारण शरीर तैयारी है मनीष सृष्टि मनीषर विभिन्न पुस्तक वर्णना कराई सतस्तरी जगार लिखाई गोटे जगह सतश सतस्तरी जन्म तारी आमे कित जंत्रणा कष्ट देचु कर्मफल तैयारी करीचु से कर्मफल तो पुणी भोगना ना किमी मनीष जन्म उद्धार पाइ तेणु
ये जो संचित कर्म स्टोर होकर रही कर्मदेवता देखिए ये जन्म से केते दूर संचित रु केते दूर से ग्रहण करियार तार कैपेसिटी अच्छी तेणु कहले कर्म ब्रिंग्स टू ए मैन इज नेवर मोर देन ही कैन बियर मैंने गोटे बोझिया बोझ बोहे तार जी कैपेसिटी अच्छी ताकूक बोझ दिजा एंड बियर इजिली सहजरे से बोझिप कष्ट नो जंत्रण नो ये गुरुत्वपूर्ण यो सहजरे बोही पार ग्रहण करजिली ताकू कहते पारब्ध यो पारब्ध कर्मटा आम को ये आम शहे वर्ष कि अशी वर्ष कि नबे वर्ष ए सतुरी अशी नबे भितर समस्ते देह त्याग कर तार भितर पारब्धटा को आम सारियार अच्छे यारब्ध सरीगले जदि आम ठीक भाव सारू शीघ्र सारू आम कैपासीटी अच्छी तेल कर्मदेवता आउ संचित रू आम को किसी देवे महात्मा मानक रामकृष्ण परमहंस कृष्णमूर्ति सब दे आगु सेमती उदाहरण अच्छी ब्लावास्किंग दि जाए समस्ते साधु सन्थ मानक दि जाए कर्म पारब्धर सर आसुचे तेना आउ कि पारब्धर दि जाए क्या संपूर्ण भाव में क्लीयर कर दिखे से कथा को एटी से वर्णना कर व्हाट कम ब्रिंग्स ए मैन इज नेवर मोर देन ही कैन बियर एंड बियर इजिली ये है पारब्ध तापर कहते क्रियमाण अवस्था कौन मैंने जो ये जन्म आम क्रियमाण करू आमर जड़े पूर्वतन सभापति उत्कल ब्रह्म विद्यालय चिंतायण महापात्र सी आमको बुझाती कह चौरानबे पंचानबे मसीह क्रियमाण जी कर नबे भाग सार एठू जीव धर शहे परसेंट कर्म तुम करियमाण नबे भाग सर ताल जाव आ दस भाग पी से संचित आड हो तेणु क्रियमाणटा मध्य आमपाई गुरुत्वपूर्ण भगवान श्रीकृष्ण बुझाते मनीष गोटे मुहूर्त कर्म बिना बंची पारे गोटे मुहूर्त चिंता कथा कार्य सर्वदा सी कर्म कर चलो तेणु ये से बुझेले बट दैट इज नॉट द केस विथ व्हाट ही आर्ड्स कौन सी आड करुच्ची केमी आड कर जन्म ए दिन में आज दिन में से केते कौन कर्म आड करुच्ची बाय फुलिश थॉट बोका भाया चिंता कर मो विराट राजनीतिक मुमती करदेली सेमती करदेवी कबड़ीदेवी ये फुलिश थॉट विभिन्न प्रकार फुलिश थॉट आम मन को आस आम फुलिश थॉट भितर आसी जाइ आम आमर अवेयरनेस जाग्रत अवस्था नथिबो सॉरी आम से फुलिश थॉट रे भाग जाइ फिलिंग आम भितर किपर कदर्ज्य फिलिंग आसुच्छे से लोकटार एमती क्षति करी जे तार से उठी पारे ये भाया फिलिंग मत यह कहीदेला मुझे तार उत्तर दे पारे ये फिलिंग ये सब विभिन्न फिलिंग एंड आक्शन कार्य ये तीन टा जिनस आम जीवन प्रति मुहूर्त आम के शईगले तो छाड़त रात हो दिन आम शई जाइ से टाइम आम कौन होम किसी जापरू कितु अन्य समय आपन निजुक चिंता करी देखंतु मेडिटेशन करंतु मुहूर्त देखंतु सब मुहूर्त अवेयर नहुतु जानवे आपन भितर केते प्रकार खराब चिंता फिलिंग फिलिंग माने निज प्रति अन्य प्रति फिलिंग एवं कार्य आपन जो करुचंदी तार किपर भाव तार फल आपन केते भोगिबे कि न भोगिबे से कथा आपन अनुमान करंतु ये हला हमरो 140 रो व्याख्या करथले आमे आज एतिक रखिया जेटा टिके भल आसछि परे 141 आमे आसंता मंगलवार पढ़िया टे नीरव रे बसिया कौन जहाँ पढ़िले ताकू चिंता करंतु।